Hello students, I am Jayashree Miss. Now today I am going to start the maths chapter percentage. Seventh chapter is Salary Arena. Now first move on to first question. Evaluate 55% of 160 plus 24% of 50 minus 36% of 150. So whenever there is a percentage, so you have to write the upon 100, out of 100. The 55 upon 100 into 160 plus 24 upon 100 into 50 minus 36 upon 100 into 150. So you have to cut down this cutting is done. Then for after that, your this one 11 5s are 2 5s are 2 1s are 2 8s are 16. So you will get 11 8s are 88. 5 1s are 5 2s are cutting 12 2s are 12 1s are. So plus 12 and here 3 5s are, 2 5s are, cutting 2 18, 2 18s are 36, to minus 18. So 88 plus 12, 100, 100 minus 18. Why mister 18, these are 54. So 88 plus 12 is 100, 100 minus 54, so you will get 46. This is the answer. So 55% of 160, 55 upon 100 into 160. 24% of 150, 24 upon 100 into 50, minus 36 upon 100 into 150. Then after cutting, 11 8s are 88, 24, 12, 18 3s are 54, and you will get the answer. This is the first sum. Now second sum. Now second sum, first plus second, 9.3% of 500 minus 4.8% of 250 minus 2.5% of 240. So again 9.3, so 9.3 upon 100 into 500 minus 4.8 upon 100 into 250 minus 2.5 upon 100 into 240. Now here you have to use this 00 cut, 00 cut, right? Then here also 0, 0 cut. And here 25, 9.3 into 5, 46.5. Yes. And this one, 5 5s are, 5 2s are. And here 2.4. Yes. So 2.4 into this one. Is 12.0 2.4 into 5 there is a 12. Then minus here 0 cut and after that 12 2s are you multiply 12.5 2.5 into 24, so you will get 120 upon 10, so you will get 12. 120 upon 10, so you will get 00 cut down. So after that you will get the 12. So the after that you will get 6. After cutting you will get 6. So 46.5 here minus minus plus. So 46.5 minus 18. So you will get 28. Abhi ye subtraction kisse karna hai? Aise 18.0 ऐसे सब्ट्रैक्शन करना है, तो ये 16.88 माइनस 18 इज 3 माइनस 1 2, तो आंसर इज 28.5. इन दिस यू हैव टू डू 20, इट्स वेरी इजी, 2.5 मल्टीप्लाई बाय 24 यू विल गेट 600, 600 अपॉन 100 यू विल गेट दिस वन 6 आंसर. एंड आफ्टर दैट हियर 2.4 इनटू 5 टू 12.0 द 12. 9.3 into 5, you will get 46.5. So this is the answer. Now move on to second sum.
Now question number 2. A number is increased from 125 to 150. Find the increase percentage. So in this we have to use the formula. Two formula you have to remember. Increase percent is equal to increase in number upon original number multiply by 100. This is increase percent. Then decrease percent is equal to decrease in number upon original number multiply by 100. These two formula you have to remember. Increase percent, decrease percent. So first of all we will do the first sum. Increase percent wala formula. First, a number is increased. So abhi number hai. 125 se kitna hua? 150. Right? So the original number kya hai? Apna 125. Right? Original number is 125. कितना न्यू नंबर कितना हुआ? न्यू नंबर कितना हुआ? बढ़ के कितना हुआ? 150. राइट? तो कितना इंक्रीज हुआ? तो इंक्रीज इन नंबर यू हैव टू फाइंड. तो इंक्रीज इन नंबर इक्वल टू 150 माइनस 125 इज इक्वल टू 25. इंक्रीज कितना हुआ? 25. नाउ इंक्रीज परसेंट यू हैव टू फाइंड. इंक्रीज परसेंट अभी कितना इंक्रीज इन नंबर हुआ? ये फॉर्मूला है. इंक्रीज इन नंबर कितना हुआ? 25. ओरिजिनल नंबर कितना है? 125 मल्टीप्लाई बाय 100. तो 5 4 जा 20% इंक्रीज परसेंट. दिस इज द आंसर 20%. अंडरस्टूड एवरीवन? सर क्वेश्चन नंबर 2 इज दिस इज द फर्स्ट वन. क्वेश्चन नंबर 2 फर्स्ट सम. Now we will do the second sum. Question number 2. A number is decreased from. Now it is decreased. So decrease in number from 125 to 100. Abhi 125 tha, isme 100 hua. Pehle mein 125 tha, 150 hua tha, increase hua tha. Abhi decrease hua. तो फाइंड द परसेंटेज डिक्रीज. राइट? तो फर्स्ट ऑफ ऑल ओरिजिनल नंबर कितना है? ओरिजिनल नंबर इज 125 हुआ. न्यू नंबर कितना हुआ? 100. राइट? तो डिक्रीज इन नंबर कितना डिक्रीज हुआ? 125 माइनस 100 इज इक्वल टू 25 डिक्रीज हुआ. राइट? नाउ decrease percent equal to decrease in number upon original number multiply by 100. Decrease in number 25 upon original number kitna hai? 125 multiply by 100. Cutting 25 1s are 25 5s are 5 1s are 5 20s are. So 20% decrease answer. 20% decrease. Right? Original number, new number kitna decrease hua? Then you have to find the decrease in number. 125 minus 100 minus kiya to kitna decrease hua? 25. Decrease percent, decrease in number upon original number multiply by 100. So decrease kitna hua hai? 25. Original number is 125 multiply by 100. So you will get the answer. Now, question number 3. Find 45 is what percent of 54? It's very easy sum. 45 is what percent of 54? So you have to write that like this. 45 upon 54 multiply by 100. Very easy. 9 5s are 9 6s are. Right? Now here 52s are 3 2s are. So 5 5s are 250 upon 3%.
Now you have to write in a mixed fraction, right? So in a mixed fraction, it is a mixed fraction. You have, you know how to do this mixed fraction. 3 8s are 24, 10, 3 3s are 9. The mixed fraction 83, 3s are 1%. This is the first question, first answer. 45 is the what percent of this? Very easy method. तुम लोगों क्या करना, जो पहले जो है ना 45 is what percent of 54, तो 45 को ऊपर लेना है, 54 को नीचे लेना है, मल्टीप्लाई बाय में, तो दिस इज द आंसर एंड यू हैव टू राइट इन अ मिक्स फ्रैक्शन. तो क्वेश्चन नंबर 3 डन. नाउ क्वेश्चन नंबर 3 का सेकंड. नाउ सेम टाइप ऑफ सम. 2.7 इज व्हाट परसेंट ऑफ 18. तो 2.7 अपॉन 18 मल्टीप्लाई बाय 100, राइट. नाउ यू मल्टीप्लाई 2.7 इनटू 100, तो दो प्लेस राइट पे जाएगा जीरो, तो ये आएगा 270 अपॉन 18. नाउ यू कट आउट, तो आफ्टर कटिंग, हाँ आफ्टर कटिंग यू विल गेट नाउ 9 3 9 2 9 30 सर, राइट. वापस सेम थिंग, 2 1 2 15, तो आंसर इज 15%. क्या आएगा आंसर? 15% इज द फर्स्ट. नाउ क्वेश्चन नंबर 4. टू फिफ्टी टू इज 35% ऑफ सर्टन नंबर, फाइंड द नंबर. अभी तुम लोगों को इसे परसेंटेज दिया है और आंसर दिया है, 32 is the answer, but certain number is not given. So let the certain number equal to x. Kya aega? X. Now according to question, this one, 35% of certain number is equal to 252. Understood? 252. So 35 upon 100 into x equal to 252. तो अभी ये 35 upon 100 it will go this side, तो there will be reciprocal, right? तो x is equal to 252 upon 100 upon 35. अगर opposite direction में जाएगा, तो 35 upon 100 का ये बाजू जाएगा, तो it will be reciprocal means 100 upon 35. हाँ, तो you will get answer. 7 5s are 100. नाउ ये 7 से कटिंग होगा, 7 2s are 14, 7 3s are 21, 21, 42, 7, 6 are. So 36, 20s are. Answer is 720. So the certain number is what? 720. For पहले हमने क्या किया? 7, 5 are. 25 are. ये हो गया. वापस इसको 7 से divide. 7, 7, 3 are. 21 और 7, 6 are 42. So this is the 36 आएगा. 36 into 20. तो 720. तो this is the fourth का first sum. Now, fourth का second sum. Fourth second sum. Yes. If the 14% of number is 315, find the number. So let the number is equal to x. So 14%, according to question, 14% of number is equal to 315. So 14 upon 100 into x equal to 315. तो x इज इक्वल टू 315 मल्टीप्लाई बाय 100 अपॉन 14. तो यू विल गेट आंसर, 14 के टेबल में जाएगा ये 14, ये 7 के टेबल में जाएगा. 7 4s are 28, 7 5s are 35, एंड दिस विल गो इन 51s are 52s are,
x is equal to 2250 is the number. ये सेवेंस के लेवल में है वो सेवन टू जा और सेवन फोर्टी फाइव जा एंड टू वन जा टू फिफ्टी जा देन यू विल गेट दिस इज द फोर्थ क्वेश्चन डन इज वेरी इजी नाउ फिफ्थ सम फाइंड द परसेंटेज चेंज व्हेन नंबर इज चेंज फ्रॉम दिस तो इसमें भी सेम जो हमने इंक्रीज परसेंट डिक्रीज परसेंट किया था सेम थिंग चेंज परसेंट चेंज इन नंबर अपॉन ओरिजिनल नंबर मल्टीप्लाई बाय 100 सेम फॉर्मूला इज अप्लाइड इन दिस तो अभी पहले नंबर में जो फर्स्ट है इसमें कितना चेंज हुआ है 80 में से कितना हुआ 100 हुआ तो अभी ओरिजिनल नंबर क्या है ओरिजिनल नंबर 80 है राइट न्यू नंबर कितना हुआ न्यू नंबर 100 80 में से क्या हुआ 100 तो चेंज इन नंबर चेंज इन द नंबर 100 में से 80 माइनस करो कितना चेंज हुआ है 20 नाउ चेंज परसेंट परसेंटेज चेंज चेंज इन नंबर कितना है 20 ओरिजिनल नंबर कितना है 80 मल्टीप्लाई बाय 100 जीरो जीरो कट टू फोर जा टू फाइव फोर टू जा फोर फाइव जा टू वन जा टू फाइव जा 25% क्या आएगा 25% चेंज ये चेंज परसेंटेज इज इक्वल चेंज इन नंबर अपॉन ओरिजिनल नंबर मल्टीप्लाई बाय 100 पहले आप फर्स्ट समय कितना 80 से 100 हुआ 80 ओरिजिनल नंबर 100 न्यू नंबर चेंज कितना हुआ 100 में से 80 माइनस करो 20 चेंज हुआ इतना चेंज इन नंबर तो चेंज परसेंटेज में चेंज इन नंबर कितना है 20 ओरिजिनल नंबर इज 80 मल्टीप्लाई बाय 100 ये फॉर्मूला तुमको याद रखना है अभी ये फर्स्ट सम हो गया सेकंड सम में कितना है 100 से 80 हुआ राइट तो ओरिजिनल नंबर 100 न्यू नंबर 80 चेंज इन द नंबर इसमें भी 100 माइनस 80 चेंज हुआ 20 तो चेंज परसेंट चेंज इन नंबर 20 इसमें ओरिजिनल नंबर 80 नहीं है इसमें ओरिजिनल क्या है 100 इनटू 100 ये दोनों का आंसर 20% समझा नेक्स्ट 6.25 टू 7.50 ओरिजिनल नंबर है 6.25 द न्यू नंबर इज 7.50 7.50 में से 6.25 माइनस करो देयर इज अ 5 टू 0.25 नहीं 1.25 नाउ माइनस करके हियर 1.25 नाउ चेंज परसेंटेज इक्वल 1.25 अपॉन ओरिजिनल नंबर इज 6.25 इनटू 100 अभी इधर है ना दोनों का जो पॉइंट है जो प्लेस है ये भी टू प्लेस है डॉट्स डेसिमल के बाद इसमें भी डेसिमल के बाद टू प्लेस है तो दोनों का पॉइंट निकल जाएगा राइट तो ये 125 अपॉन 625 अपॉन 100 अभी तुम लोग को इसमें कटिंग करना है 125 वन जा 125 फाइव जा ये 125 टू 5 क्या आएगा 625 तो ये 125 वन जा 125 फाइव जा ये 625 अभी 5 वन जा 520 जा तो आंसर इज 20% चेंज परसेंटेज चेंज इट्स वेरी इजी यू हैव टू राइट द ओरिजिनल नंबर न्यू नंबर आफ्टर दैट चेंज इन नंबर में माइनस करना है देन चेंज परसेंट चेंज इन नंबर जो आया माइनस करके वो नीचे ओरिजिनल नंबर लिखने का डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई बाय 100 एंड आफ्टर कटिंग यू विल गेट द चेंज परसेंटेज परसेंटेज चेंज दिस फर्स्ट फिफ्थ क्वेश्चन इज डन नाउ मूव ऑन टू सिक्स क्वेश्चन नंबर सिक्स इसमें एन ऑक्शनर है ऑक्शनर चार्जेस 8% ऑफ फॉर द सेलिंग द हाउस If house is sold for rupees 2,30,500, find the charges of the auctioner.
राइट। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सेलिंग प्राइस एसपी, एसपी ऑफ द हाउस इज इक्वल टू रुपीज 2,30,500 एसपी। नाउ व्हाट इज द चार्ज ऑफ ऑक्शनर, तो चार्ज ऑफ द ऑक्शनर ऑक्शनियर इज इक्वल टू 8%। जितना भी हाउस है सेलिंग प्राइस का हाउस, जितना जितने में हाउस बेचा ना, घर बेचा ना, उसका कितना परसेंट देते, 8% वो ऑक्शनर को देने का। जैसे हम लोग वो रहता है ना, इसका ये एजेंट रहते हैं जो घर दिलाते रियल एस्टेट में, तो कोई भी वो घर बेचते हैं ना, इसमें 20% 8% का चार्ज रहता है। तो इसमें भी ऑक्शनर का चार्ज कितना, 8% है। और हाउस कितने में बिका, बिका सेलिंग प्राइस का 2,30,500। नाउ यू हैव टू फाइंड द चार्ज ऑफ द ऑक्शनर, राइट। तो चार्ज ऑफ द ऑक्शनर कैसे फाइंड करने का, चार्ज ऑफ द ऑक्शनर 8% ऑफ जिस प्राइस है ना 2,30,500, ये उसका चार्ज। तो अभी 8/100 इंटू 2,30,500 0000 कर, अभी ये दोनों मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा 18,440 रुपीज उसको ऑक्शनर को मिलेगा। 2,30,500 में जो हाउस इज सोल्ड, बट ऑक्शनर विल गेट 18,440 रुपीज चार्ज। तो दिस इज द सिक्स सम डन। नाउ सेवन सम, आउट ऑफ 800 ऑरेंजेस 50 आर ओपन, 50 सड़े, फाइंड द परसेंटेज ऑफ गुड ऑरेंजेस। पहले नाउ टोटल नंबर ऑफ ऑरेंजेस कितने, टोटल नंबर ऑफ ऑरेंजेस इज इक्वल टू कितने, 800। नाउ नंबर ऑफ ऑरेंजेस रोटन, ऑरेंजेस रोटन कितने रोटन हुए, 50, राइट। तो व्हाट इज द नंबर ऑफ गुड ऑरेंजेस, अभी जो जितने सड़ गए इसमें से रोटन माइनस, टोटल नंबर 800 है, इसमें जो रोटन हुए दैट इज ऑरेंजेस माइनस करो, 800 माइनस 50 इज इक्वल टू 750, दिस इज द गुड ऑरेंजेस। पर अभी तुमको क्या फाइंड करना है, परसेंटेज ऑफ गुड ऑरेंजेस। तो परसेंटेज ऑफ गुड ऑरेंज, कभी भी कोई भी परसेंटेज रहेगा ना, तो गुड ऑरेंज का नंबर कितना है, 750, ओरिजिनल कितने थे, 800 मल्टीप्लाई बाय 100, समझा, ऐसे फाइंड करना है। गुड ऑरेंजेस अपॉन टोटल नंबर कितना है, ऑरेंजेस 800 इनटू 100, तो 00 कट 00 कट, तो दिस वन 375 अपॉन 4। नाउ इसको तुम मिक्स फ्रैक्शन, यू नो मिक्स फ्रैक्शन कैसे करना है, 4 375 से मल्टीप्लाई, 4 9 36, 4 3 12, तो आंसर आएगा 93.43%। ये जो रिमाइंडर है ना इधर आएगा और 4 और इधर नीचे आएगा, तो दिस इज द परसेंटेज कितने गुड ऑरेंजेस, गुड ऑरेंज परसेंटेज, राइट। नाउ दिस इज द सेवन सम डन, अंडरस्टूड। अगर तुम लोग को ये पूछा होता, अगर इफ यू हैव आस्क्ड दिस परसेंटेज ऑफ रॉटन ऑरेंज, तो रॉटन ऑरेंज के लिए तुम क्या करना पड़ता था, 50/800 मल्टीप्लाई करना, राइट। बट रॉटन ऑरेंज इज नॉट आस्क्ड परसेंटेज ऑफ रॉटन ऑरेंज। नाउ क्वेश्चन नंबर 8, अ सिस्टम कंटेन 5000 लीटर्स ऑफ वाटर, If 6% of water is leaked, तो find how many liters of water are still left in the system. सिस्टम एटले वॉटर टैंक, एक वॉटर टैंक है, इसमें 5000 लीटर है पानी है, इसमें 6% पानी, 6% इज लीक्ड, तो अपन टोटल वॉटर इन अ सिस्टम इक्वल टू 5000 लीटर, राइट। हाँ, नाउ वॉटर लीक क्वांटिटी।
water leakage कितना हुआ 6% ऑफ 5000 टोटल 5000 में से 6% इज लीकेज तो 6/100 इंटू 5000 0000 कर 6×5=30 तो 300 लीटर वाटर वो लीकेज हो गया. अभी क्वेश्चन क्या पूछा है कि हाउ मेनी वाटर इज स्टिल लेफ्ट इन द सिस्टम कितना लेफ्ट है तो लखन वाटर लेफ्ट इन द सिस्टम हाँ कितना लेफ्ट है अभी टोटल 5000 इसमें 300 लीकेज हो गया तो 5000 माइनस 300 तो यू विल गेट 0047 4700 लीटर वाटर इज स्टिल लेफ्ट इन द सिस्टम समझा. पहले तुम लोग का क्या बनेगा 6% है ना उसका लीकेज यू हैव टू फाइंड 6% ऑफ 5000 तो यू गेट द मिस 300 लीटर इतना लीकेज हो गया तो अभी टोटल में से 300 माइनस कर लेगा तो यू विल गेट द लेफ्ट कितना वाटर इज लेफ्ट इन द सिस्टम. एट सम डन now ninth sum A man spends 87% of his salary and if he saves ₹325 find his salary. अभी इसमें सैलरी नहीं दी हुआ है खाली वो बोला है कि कितना परसेंट वो सैलरी एक्सप्लेन स्पेंड करता है एंड हाउ मेनी सैलरी सेविंग तो फर्स्ट ऑफ ऑल कलर लेट द सैलरी ऑफ मैन इज रुपीज एक्स कितना एक्स सैलरी तो द सैलरी स्पेंड कितना सैलरी स्पेंड हुआ है 87% इसने स्पेंड किया है. नाउ तुम लोग क्या बनेगा अभी इसमें तुम लोग को इसमें सेविंग्स की अमाउंट दी है मीन एक्सपेंडिचर की अमाउंट नहीं दी है तो तुम लोग क्या बनेगा इसका माइनस कर देगा परसेंटेज तो इस वन सैलरी ऑफ सेविंग परसेंटेज तो 100 में से तुम लोग को 87 माइनस कर देगा तो यू विल गेट 13% वो सेव करता है. देख टोटल सैलरी में से 87% है दैट मैन स्पेंड मीन्स एवरीथिंग स्पेंड इन दिस हाउस होल्ड एक्टिविटीज बट कितना परसेंट है वो सेविंग करता है तो तुम लोग 100 में से तुमको 87 माइनस करना तो 13% वो सेविंग करता है राइट. नाउ 13% तो सेविंग इज सेविंग्स कितने टोटल सेविंग कितने करता है वो गिवन इट इज गिवन ₹325 इज सेविंग तो 13% ऑफ टोटल सैलरी इज इक्वल टू 325 राइट तो 13/100 इंटू एक्स इक्वल टू 325 तो एक्स ये जो 13/100 है इट विल गो दिस साइड तो इट विल गेट रेसिप्रोकल तो 325 मल्टीप्लाई बाय 100/13 तो अभी 13 इसमें डिवाइड होगा 13×2=26 13×5=65 तो एक्स इज सैलरी कितनी है 2500 इज द सैलरी. देख पहले तुम लोग क्या करना है इसमें ना देखना है फर्स्ट यू हैव टू सी दैट कि टोटल सैलरी तो दिया हुई है लेकिन जो परसेंटेज है किसका दिया होता है स्पेंड का और अमाउंट किसका दिया था सेविंग्स का तो फर्स्ट ऑफ ऑल तुमको सेविंग का परसेंट फाइंड करना है तो 87 का 100 में से 87 माइनस किया तो तुमको सेविंग्स कितनी करता है 13% 13% तुमको परसेंटेज मिल गया सेविंग तो तुमको पता है 325 तो 13% ऑफ टोटल सैलरी इज 325 तो यू विल गेट दिस आंसर इट्स वेरी इजी. नेक्स्ट नाइन सम डन का फर्स्ट सम अ नंबर 3625 इज रॉन्गली रीड एज 3.265 फाइंड द परसेंटेज एरर इसमें भी सेम फॉर्मूला देख एरर परसेंटेज इज इक्वल टू एरर इन नंबर अपॉन ओरिजिनल नंबर मल्टीप्लाई बाय 100 राइट
तो अभी फर्स्ट में क्या दिया हुआ है? हाँ, जो करेक्ट नंबर क्या है? करेक्ट नंबर 3.625 है, राइट? अने नंबर कितना रॉन्ग नंबर, रॉन्गली नंबर इज रॉन्गली रीड एज 3.265, इट इज रॉन्गली रीड एज दिस। तो अभी इसमें एरर क्या हुआ? माइनस कर लेगा 3.625 माइनस 3.265, 5 माइनस 5 0, 12 माइनस 6 6, 5 माइनस 2 3 एंड 0.360, दिस इज द एरर। अभी मैंने बताया था ये फॉर्मूला यू हैव टू यूज। तो एरर परसेंटेज कितना एरर हुआ? एरर इन नंबर 0.360। ओरिजिनल नंबर कौन सा है? करेक्ट नंबर 3.625 × 100। मैंने बताया था कि दोनों साइड जैसे ऊपर नीचे दोनों डेसिमल थ्री प्लेस है, इसमें भी थ्री प्लेस, डेसिमल विल बी आउट। तो 360 upon 3625 × 100 एंड देन 36,000 upon 3625। ये जो इसमें क्या आएगा 36,000 upon 3625। अब इसमें ना यू हैव टू डायरेक्टली डिवाइड द नंबर। तो अभी डिवीजन कैसे करना है? डिवीजन 3625 36,000 जीरो पॉइंट। अभी इसमें 9 से होगा 9 एंड 9 5 45 4 9 2 18 प्लस 4 22 2 9 6 54 प्लस 2 56 5 9 3 27 प्लस 5 27 प्लस 5 30 27 प्लस 5 32 तो दिस इज द 5 7 3 आफ्टर कटिंग 5 माइनस 2 3 0 अगेन सेम 9 नहीं इसमें आएगा आंसर 9.9 वापस 0 3 2 6 2 5 5 4 2 2 1 1 0 तो 9.93 नाउ 5 3 15 ऊपर 0 लगाने का इधर नीचे से 0 5 3 15 1 बाद में 3 2 6 प्लस 1 7 6 3 18 1 3 3 9 प्लस 1 11 3 5 15 3 6 7 6 3 18 1 3 9 plus 1 10 तो आफ्टर दैट 5 14 minus 7 11 3 0 0 तो नाउ व्हाट इज द अप्रोक्सीमेट आंसर इज परसेंटेज 9.93% दिस इज द आंसर टेंथ का फर्स्ट सम। नाउ अगेन सेकेंड सम टेंथ का दिस वन इज द फर्स्ट सम। नाउ अगेन सेकेंड सम नाउ टेंथ का सेकेंड सम अ नंबर इज 3.5.78 × 10⁻³ is wrongly written as 5.87 × 10⁻³. Find the percentage error. अभी देखो पहला करेक्ट नंबर क्या है? देखो करेक्ट नंबर इज इक्वल टू 5.78 × 10⁻³ एंड रॉन्गली रिटर्न रीड एज 5.87 × 10⁻³। अभी इसमें क्या करना है? 5.78 है ना, उसको 10⁻³ रहा, 10⁻³ मीन्स क्या 1000। तो अभी तो 5 तो इसका मल्टी 5.78 × 1000 तो मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा 5780, राइट?
इसका भी 5.87 है इनटू 1000, तो यहाँ का 5870 पॉइंट निकल गया, राइट। अभी एरर कितना एरर हुआ है, 5870 माइनस 5780 0990 इज एरर। नाउ एरर परसेंटेज इज इक्वल टू, एरर कितना है 90, ओरिजिनल नंबर है 5780 मल्टीप्लाई बाय 100। नाउ इसमें 00 कट हो जाएगा, ये 0 कट, ये 0 कट, तो 900 अपॉन 578 डिवीजन करना है। डिवीजन करेंगे तो यू विल नॉर्मल डिवीजन यू विल डू, तो दिस इज आंसर इज 51.56%। इफ यू डू द डिवीजन, डोंट कट, डायरेक्ट डू द डिवीजन, यू विल गेट 1.56%। दिस इज द 10th का सेकंड सम। नाउ दिस वन 11th सम। इन एन इलेक्शन बिटवीन टू कैंडिडेट्स, इसमें एक कैंडिडेट सिक्योर 58% वोट है एंड वॉन द इलेक्शन बाय 18,336 वोट्स, फाइंड द टोटल नंबर ऑफ वोट्स एंड वोट सिक्योर बाय ईच कैंडिडेट। अभी तुम लोग को इलेक्शन है, टू कैंडिडेट से कितने परसेंट वोट्स मिले, कितने आउट ऑफ कितने रीच हुए, टोटल नंबर ऑफ वोट्स, तो ये दिस इज द आंसर क्वेश्चन। तो अभी फर्स्ट ऑफ ऑल तो जो विनिंग कैंडिडेट है, विनिंग, इसको कितने 58% वोट मिले, राइट। नाउ द परसेंटेज ऑफ विनिंग कैंडिडेट 58%, इतना विनिंग कम है, राइट। तो लूजिंग परसेंट, लूजिंग कैंडिडेट परसेंटेज कितना हो गया, हंड्रेड में से 58 माइनस करो, 42% वो लूजिंग, लूजिंग कैंडिडेट, बराबर। तो अभी कितना डिफरेंस हुआ, डिफरेंस इन वोट, कितना डिफरेंस हुआ, 16% का डिफरेंस हुआ ऑफ द वोट्स, 16%, बराबर। नाउ अभी तुम लोगों को क्या पूछा है, बताया गया है क्वेश्चन में कि 15% वोट तो है विनिंग कैंडिडेट था, पर कितना, कितने से जीता वो, 18,336, तो 16% तुमको दिया होगा, इसमें जीता, इतने परसेंट उसको ज्यादा मिले। जैसे विनिंग कैंडिडेट को 58% मिला, लूजिंग कैंडिडेट को 42% मिला, तो विनिंग कितने नंबर से जीता, 16%। तो अभी इसमें अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन 16% ऑफ टोटल वोट इज इक्वल टू 18,336, टोटल वोट हमने एक्स ले लिया, राइट। तो 16/100 इंटू एक्स इज इक्वल टू 18,336, तो अभी ये बाजू जाएगा तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, 18,336 × 100/16, तो आफ्टर दैट यू विल गेट, इसका डिवीजन करेंगे डायरेक्टली, तो इसका आएगा डिवीजन होके 1146 कटिंग डिवीजन डायरेक्ट, तो 1,14,600 टोटल वोट्स कितने मिले, 1,46,000 इज द वोट एंड तो अभी ये क्वेश्चन मिल गया, आंसर मिल गया 1,14,600। अभी दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा गया है इसमें कि फाइंड द वोट सिक्योर्ड बाय ईच कैंडिडेट। अभी विनिंग कैंडिडेट का 58% है और लूजिंग कैंडिडेट का 42, तो पहले हम विनिंग कैंडिडेट के परसेंटेज फाइंड करेंगे। ये टोटल वोट्स सी के लिए टोटल वोट्स मिले, टोटल वोट्स कितने थे, दिस इज द टोटल वोट्स का आंसर। नाउ वी विल फाइंड द वोट ऑफ ईच कैंडिडेट। तो लिखवाना कि दिस वन वोट सिक्योर्ड बाय विनिंग कैंडिडेट
58% of 1,14,600. बराबर वोट सिक्योर बाय विनिंग कैंडिडेट. तो अभी 58 अपॉन 100 इनटू 1,14,600 0000 कार्ड ये आफ्टर मल्टीप्लिकेशन 66,000 एंड 468 ये तुम लोग किसको मिला वोट्स विनिंग कैंडिडेट को. अभी दूसरा तुमको यू हैव टू आल्सो फाइंड द लूजिंग कैंडिडेट. तो वोट्स सिक्योर्ड बाय लूजिंग कैंडिडेट. अभी तुम लोग को इसमें परसेंटेज नहीं डायरेक्टली माइनस ही करना है. टोटल वोट में से इतने माइनस करो 1,14,600 माइनस 66,468. तो आफ्टर माइनस यू विल गेट 10 माइनस इन 2 3 1 इलेक्शन. अभी दूसरा सेम टाइप है. इन एन इलेक्शन बिटवीन टू कैंडिडेट्स कैंडिडेट्स में सिक्योर 47% ऑफ द वोट्स एंड लूज बाय इलेक्शन बाय. अभी पहले इसमें था विनिंग कैंडिडेट के परसेंटेज दिए हुए थे, अभी इसमें लूजिंग कैंडिडेट के लिए था. तो 12,366 वोट्स, फाइंड द टोटल वोट्स एंड वोट्स सिक्योर बाय विनिंग कैंडिडेट, ओनली विनिंग कैंडिडेट इज आस्क्ड, राइट. तो पहले लिखा हूं कि परसेंटेज ऑफ लूजिंग कैंडिडेट कितने हैं 47%. सो द परसेंटेज ऑफ विनिंग कैंडिडेट विल बी 100 माइनस 47 इज अ 53%. तो कितना डिफरेंस हुआ वोट का, डिफरेंस इन वोट्स 53 माइनस 47 इज 6% डिफरेंस हुआ वोट्स. सेम अभी 6% ऑफ टोटल वोट कितने वोट्स थी 12,366. तो 6 अपॉन 100 टोटल वोट्स को एक्स लिया 12,366. अभी ये हो जाएगा तो रेसिप्रोकल हो जाएगा 12,366 इनटू 100 अपॉन 6 कटिंग करेंगे इसको तो 6 टू जा 12 0 6 6 जा 36 6 1 जा 6 तो इसका आंसर आएगा 2,06,000 टोटल वोट्स इज दिस 2,06,100. नाउ दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा है कि फाइंड द वोट सिक्योर्ड बाय विनिंग कैंडिडेट. विनिंग कैंडिडेट के परसेंट कितने हैं 53. तो 53% ऑफ टोटल वोट्स. तो नाउ वोट्स सिक्योर्ड बाय विनिंग कैंडिडेट परसेंट ऑफ टोटल कितने थे वोट्स 2,06,100. तो 53 अपॉन 100 इनटू 2,06,100 0000 कट. तो द आंसर इज कितना आएगा वन मल्टीप्लिकेशन के बाद 233 1,09,000 इन 233 इज द आंसर. दिस इज द सेकंड आंसर वोट सिक्योर बाय विनिंग कैंडिडेट. इसमें तुमको लूजिंग
losing candidate नहीं पूछा, नहीं तो losing होता था तो इसमें से total में से minus करते थे तो you will get the vote secured by losing candidate. The 12th sum is done. Now 13 sum. A cost of scooter depreciate ले कम हो रहा है power, means इसके rates कम हो रहे हैं. Every year 15% of its value at the beginning of the year. 15% decrease हुआ उसका depreciate हुआ. If the present cost, अभी present cost of the scooter is 88,000. तो find is the cost, पहले original cost find करना है. After 1 year and after 2 years. और every year 15% उसका 15% every year उसका कम हुआ, depreciate हुआ. Now the first of all the present cost कितना है? Present cost of the scooter is ₹8,000, right? Now cost है वो every year depreciate हो रहा है, कितना percentage? Cost depreciates every year 15% depreciate. तो yes. तो डेप्रिशिएट एवरी ईयर, डेप्रिशिएट मीन्स क्या माइनस होगा, राइट? तो फर्स्ट ऑफ ऑल फर्स्ट है कॉस्ट ऑफ स्कूटर आफ्टर 1 year 100 माइनस 15 डेप्रिशिएट हुआ इतना अपॉन 100 इंटू 8,000 बराबर कितना एवरी ईयर डेप्रिशिएट हो रहा है. तो क्या करने का, देख डेप्रिशिएट ले कम होगा 15% कम हो तो टोटल 100 में से 15 माइनस ले आएगा 85 अपॉन 100 इंटू 8,000 0000 कट तो आएगा मल्टीप्लीकेशन आफ्टर मल्टीप्लीकेशन 6,800 तो 6,800 आया रुपीज. नाउ दिस वन दिस इज द कॉस्ट ऑफ द स्कूटर आफ्टर 1 year बराबर एक साल के बाद. अभी दूसरा क्या पूछा आफ्टर सेकेंड ईयर, ये फर्स्ट हो गया 1 year का, ये फर्स्ट आंसर है आफ्टर 1 year. अभी 1 year सेकेंड ईयर के लिए ये यूज करेंगे दिस अमाउंट यू हैव टू यूज. तो कॉस्ट ऑफ द स्कूटर आफ्टर सेकेंड ईयर तो इसमें भी 100 माइनस 15 क्योंकि हर साल डिक्रीज होता है अपॉन 100. अभी इसमें अमाउंट क्या लेने का 6,800 क्योंकि कम हुआ 15% कम हुआ तो 6,800 है. तो अभी सेकेंड ईयर में यू डोंट हैव टू टेक 8,000, यू हैव टू टेक 6,800. तो 85 अपॉन 100 इंटू 6,800 कट तो इसमें क्या आएगा आंसर 5,780 इज द अमाउंट आफ्टर सेकेंड ईयर डन. समझा ये पूरा प्रेजेंट कॉस्ट दिया हुआ है और इसका डेप्रिशिएशन एवरी ईयर. तो यस तो आफ्टर 1 year के बाद कितना होगा, आफ्टर 2 year के बाद कितना होगा, तो 15% लेस होगा, 15% माइनस करने का एंड देन इन द सेकेंड ईयर यू हैव टू टेक द अमाउंट 6,800 आफ्टर 1 year का अमाउंट यू हैव टू टेक एंड देन यू विल गेट रुपीस आफ्टर सेकेंड ईयर 5,780. इतना डेप्रिशिएट हुआ वैल्यू स्कूटर का 8,000 ये हो गया. नेक्स्ट अभी इन एन एग्जामिनेशन द पासिंग मार्क इज 40%. पासिंग मार्क जैसे हमने नॉर्मली स्कूल में 35% मार्क्स, 100 में से 35 पासिंग मार्क्स, बट इन द एग्जामिनेशन 40% इज अ पासिंग मार्क. आउट ऑफ 100 40 मार्क्स यू हैव टू डू सिक्योर टू पास. इफ द कैंडिडेट गेट 65 मार्क्स एंड फेल बाय 3 मार्क्स तो फाइंड द मैक्सिमम मार्क्स. अभी कैंडिडेट को 65 मार्क्स आया, 65 मार्क्स आया लेकिन वो 3 मार्क्स से फेल हो गया, राइट? तो व्हाट इज द दिस वन, तो फर्स्ट मार्क्स ऑब्टेन बाय द कैंडिडेट कितने मार्क्स है, 65 मार्क्स उसको आए बराबर. और फेल्स बाय कितना, फेल्स बाय 3 मार्क्स. तो फेल बाय 3 मार्क्स तो उसका पासिंग मार्क क्या आएगा, 65 प्लस 3 पासिंग मार्क कितना आएगा,
क्योंकि 3 मार्क से वो फेल हो गया। तो पासिंग मार्क कितना है 65 में से प्लस 3 ले आएगा, उसका पासिंग मार्क कितना 68 मार्क्स बराबर। और तुम लोगों को पासिंग के परसेंटेज कितने दिए हुए 40%, कितने दिए पासिंग परसेंटेज इज इक्वल टू 40%। तो अभी टोटल मार्क्स हम लोग को लेट द मैक्सिमम मार्क्स बी एक्स, लेट द मैक्सिमम मार्क्स इक्वल टू एक्स। तो 40% ऑफ मैक्सिमम मार्क्स इक्वल टू 68 राइट। तो 40/100 इंटू एक्स इज इक्वल टू 68, तो एक्स इज इक्वल टू 68 इंटू 100/40, तो ये 0 0 का 17 4 आंसर इज 170। तो इसमें 170 है वो मैक्सिमम मार्क्स है। पहले तुम लोग क्या करेगा देख, इसमें मार्क्स कितने 65, कितने मार्क्स से फेल हुआ 3 मार्क्स, तो तुम पासिंग मार्क्स जैसे मतलब 65 प्लस 3 68 इज अ पासिंग मार्क। और तुमको पासिंग परसेंटेज दिया है 40%। अभी तुम लोग को मैक्सिमम मार्क्स फाइंड करना है, तो इसको एक्स ले लेगा, 40% ऑफ एक्स इज इक्वल टू पासिंग मार्क, पासिंग मार्क्स 68 पासिंग मार्क, पासिंग परसेंटेज एंड पासिंग मार्क्स, तो एक्स 40/100 ये बाजू जाएगा, तो ऐसे होगा 100/40, तो पासिंग मार्क्स ये टोटल मैक्सिमम मार्क्स इज 170। नाउ 15 सर, इन एन एग्जामिनेशन अ कैंडिडेट सिक्योर 125 मार्क्स एंड फेल बाय 15 मार्क्स, फाइंड द एंड पासिंग परसेंटेज इज 35, फाइंड द सेम सर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल टोटल इसमें हाँ मार्क्स सिक्योर कितने मार्क्स मिले उसको 125 मार्क्स मिले एंड फेल बाय कितने मार्क्स से 15 मार्क्स से फेल हुआ, तो पासिंग मार्क कितने आएंगे प्लस कर लेना, पासिंग मार्क्स 125 प्लस 15 140 वो पासिंग मार्क है। और पासिंग परसेंटेज इज गिवन, कितने पासिंग परसेंटेज इज दिस 35%। तो लेट द मैक्सिमम मार्क्स इक्वल टू एक्स, तो 35% ऑफ एक्स इक्वल टू 140, तो 35/100 इंटू एक्स इक्वल टू 140। अभी ये बाजू जाएगा तो ऐसी प्रॉब्लम हो जाएगा, 140 इंटू 100/35, तो आंसर आएगा 400 मार्क्स, ये पासिंग मार्क्स, दिस इज द आंसर, मैक्सिमम मार्क्स इज द 400। 15 सम डन, नाउ 16 इन एन ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर 150 क्वेश्चन, इसमें 150 क्वेश्चन दिए, जॉन इसमें 80% करेक्ट आंसर है एंड मोहन गॉट 64% करेक्ट आंसर्स। क्वेश्चन हाउ मेनी करेक्ट आंसर्स गिव ईच गेट, दोनों का अलग अलग मार्क्स करने, एंड व्हाट परसेंट ऑफ मोहन्स करेक्ट आंसर टू द जॉन्स करेक्ट आंसर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल टोटल नंबर ऑफ टोटल क्वेश्चंस कितने हैं 150 बराबर। अभी इसमें से जॉन को 80% करेक्ट हुआ और मोहन को 64% है बराबर। तो नाउ नाउ नंबर ऑफ करेक्ट आंसर्स गॉट बाय जॉन, जॉन को कितना 80%, तो 80% ऑफ 150, तो 80/100 इंटू 150, 15 8 120, तो उसके 120 अच्छे राइट, इसके 120 करेक्ट आंसर, ये फर्स्ट आंसर है। अभी ये फर्स्ट है, सेकंड का है करेक्ट आंसर बाय द दिस वन, तो नंबर ऑफ करेक्ट आंसर्स गॉट बाय मोहन, मोहन ने 64% आई दी
The 64% of 150. The 64 upon 100 into 150. 0, 0 cut. 5 2s are 2 5s are 2 3s are 5 3s are and 32 into 3 96. इसका आंसर है इसके जो मोहन के कितने राइट आंसर थे तो जॉन के 150 में से 120 करेक्ट आंसर से एंड मोहन के 150 में से 96 करेक्ट आंसर. तो ये दोनों का फर्स्ट क्वेश्चन नंबर ऑफ करेक्ट आंसर सिक्योर बाय जॉन एंड नंबर ऑफ करेक्ट आंसर सिक्योर बाय मोहन. दिस इज फर्स्ट क्वेश्चन. अभी सेकंड क्वेश्चन व्हाट इज आस्क्ड हियर व्हाट परसेंटेज ऑफ मोहन करेक्ट आंसर टू द जॉन करेक्ट आंसर इज वेरी इजी. तो मोहन के ऊपर लिख लेंगे और जॉन के नीचे लिख लेंगे. परसेंटेज ऑफ मोहन अपॉन मोहन करेक्ट आंसर अपॉन जॉन करेक्ट आंसर मल्टीप्लाई बाय 100 ये तुमको परसेंटेज मिलेगा राइट. मोहन के कितने थे 96 और जॉन के 120 मल्टीप्लाई बाय 100 बराबर. तो कट करके 0 0 कट 8 तो ये 96 80% इज द आंसर. व्हाट परसेंट मोहन मोहन का ऊपर लिख देगा अपॉन जॉन्स मल्टीप्लाई बाय 100 यू विल गेट दिस. दिस इज द 16th सम डन. नाउ 17th सम द नंबर 8000 इज फर्स्ट इंक्रीज बाय 20% and then it is decreased by 20% find the resulting number. तो इसमें अभी एक फॉर्मूला है द रिजल्टिंग नंबर इज इक्वल टू ओरिजिनल नंबर मल्टीप्लाई बाय अभी पहले डिक्रीज हुआ नहीं पहले इंक्रीज हुआ तो 1 + 20/100 ये इंक्रीज हुआ राइट right? बाद में वापस डिक्रीज हुआ 1 - 20/100 पहले ओरिजिनल नंबर पहले 20% इंक्रीज हुआ ले 1 + 20/100 बाद में 20% डिक्रीज हुआ 1 - 20/100 तो अभी ओरिजिनल नंबर कितना है अपने को दिया हुआ है 8000. अब इसमें ये करो क्रॉस मल्टीप्लाई तो 120/100 ये आएगा और सेकेंड में क्रॉस 100 - 20 80/100 बराबर. एलसीएम निकाल के 100 + 20 = 120/100 - 20 = 80/100 इतना समझा बराबर. अभी इसमें तुम लोग कटिंग करेंगे देख ये 0 0 0 0 कट और ये 0 ये 0 कट ये 0 ये 0 कट. अभी सब मल्टीप्लाई करेंगे तो एवरीथिंग मल्टीप्लाई तो यू विल गेट 7680 is the answer 7680 ये resulting number is very easy. original number जितना percent decrease हुआ अगर increase हुआ तो plus decrease हुआ तो minus and you will get the answer 17th sum done. now 18th sum a number 12000 same sum है 12000 है पहले decrease हुआ कितना हुआ 25% and then it is increased by 25% what is the resulting number so the resulting number original number abhi first 25% decrease hua to 1 - 25/100 next 25% decrease increase hua 25/100 ओरिजिनल नंबर कितना 12000 है अभी इसका तुम लोग ये करेंगे 100 - 25 इतने 75/100 आएगा ये 100 + 25 125/100 आएगा ये 0 0 काट हो जाएगा 0 0 0 0 काट 0 0 काट एंड 5 2 6 2 5 1 15 5 अभी ये 15 6 90 90 into 125 11250 you will get
resultant number 11,250 after this multiplier. It is sum. Understood everyone? Next, 19 sum. The cost of the article is, it may be increased by 20%, decreased by 30%, by the percentage change. Now here the original price, cost price, original price is not given. खाली ऐसा बताया कि पहले increase हुआ, फिर decrease हुआ. तो now you have to consider original price as 100, right? तो let the original cost equal to 100. Now first it is increased by 20%, right? तो कितना increase हुआ? Increased by 20%. तो new cost कितना हुआ? 100 plus 20, इले 120 हुआ, बराबर? अभी तुम लोग को ये पहले हमने original cost कितना consume किया? Consider कि 100, इसमें increase कितना हुआ? 20%. तो 100 new cost कितना? 100 plus 20, इले 120. Again it is decreased by 30%. Decreased by 30%. तो 30% of 120 करना है, तो 30/120 0000 कौन 36, 12 3 36, तो अभी इसमें माइनस करना है तुम लोगों को 36, तो न्यू कॉस्ट 100 माइनस 120 ना इसमें से 120 माइनस 36 तो यू विल गेट रुपीस 84. तो तुम लोगों को क्या कितना चेंज हुआ? पहले ओरिजिनल कॉस्ट कितना था 100, 100 में से इसका कॉस्ट क्या हो गया? पहले डिक्रीज हुआ फिर इंक्रीज हुआ, तो इसका 84. तो इसमें दिस वन ओवरऑल चेंज इज इक्वल 120 माइनस ये चेंज कितना 100 में से 84 माइनस 100 माइनस 84 इसलिए 16 चेंज हुआ रुपीज से 16 रुपए का चेंज हुआ 16 रुपीज. अभी क्वेश्चन क्या पूछा है कि फाइंड द परसेंटेज ऑफ द चेंज ऑफ द कॉस्ट ऑफ द प्राइस. चेंज चेंज कितना हुआ 16, ओरिजिनल कितना था 100 इनटू 100. नाउ रिक्वायर्ड परसेंटेज 16 अपॉन ओरिजिनल 100 इनटू 100. आंसर आएगा 16% डिक्रीज परसेंट 16% डिक्रीज. अंडरस्टूड ये है? ये 19 सम डन. नाउ 20 लास्ट सम. द कॉस्ट ऑफ द आर्टिकल इज फर्स्ट डिक्रीज बाय 25% एंड देन फर्दर और डिक्रीज हुआ 40%. फाइंड द परसेंटेज चेंज सेम सम 19 के जैसा ही सेम सम. लेट the original cost is rupees 100. Barabar. First it is decreased by kitna 25% decrease hua. So the new cost is equal to 100 minus 25 equal to 75. Itna new cost rupees. अभी वापस इट इज डिक्रीज बाय 40%. तो डिक्रीज बाय 40%. तो 40% ऑफ 75, 40 अपॉन 100 इंटू 75, 25 3 25 4 एटले रुपीज 30 10 3 30, 30 रुपीज उसका डिक्रीज ये हुआ डिक्रीज बाय 30%. तो न्यू कॉस्ट इज इक्वल टू जो अभी 75 में से 30 माइनस करो तो 45 रुपीस. तो कितना चेंज हुआ ओवर 100 में से कितना हुआ टोटल डिक्रीज होगा 45 हो गया. सो द ओवरऑल चेंज 100 माइनस 45
देख कितना चेंज हुआ, 55 रुपीज का चेंज हुआ नाउ यू हैव टू फाइंड द रिक्वायर्ड परसेंटेज. तो अभी रिक्वायर्ड परसेंटेज यू हैव टू फाइंड. तो रिक्वायर्ड परसेंटेज अपॉन ओरिजिनल 100 है इनटू 100 कटिंग, तो 55% डिक्रीज हुआ. कितना हुआ डिक्रीज 20. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू फाइंड द ओरिजिनल कॉस्ट दिया है दिस वन, देन माइनस करो न्यू कॉस्ट 75, अगेन इट इज डिक्रीज बाय 30%, 40% डिक्रीज हुआ. अगेन यू हैव टू फाइंड माइनस करो, लास्ट में 100 में से माइनस करेगा 55 यू विल गेट. This is the required percent, 55 upon 100 into 100. Original 100 लिया था, multiply. और कभी भी percent में convert करना है तो multiply by 100. Then it's 55% decrease. Yeah. It's come to